बंधुगण थंडा बा काश भली समस्या जदि आपको थरे हो जाए तेबे आपको बहुत कष्ट अनुभूत होता है। एमती परिस्थिति रे आपण अनेक प्रकार घरेलू उपचार प्रयोग करिथांती एवं मेडिसिन सेवन मध्य करिथांती, किंतु सेथिरु आपनको विशेष आराम मिली न थाए। आज मैं आपनको एमती एक घरेलू उपचार बनाइबा सिखाइबी जार सेवन द्वारा आपणकर थंडा काश भली समस्या तुरंत भल हो जिवो। एही उपचारटी बहु पुरातन आयुर्वेदीय घरेलू उपचार अटे एवं एथिपाई आपनको विशेष सामग्रीर आवश्यकता पड़ी न थाए। एथिरे व्यवहृत समस्त सामग्री आपणकर घरु आपनको बहुत सहजरे मिल जाए। तेबे आसंतु जानिबा थंडा काश बा कफ भली समस्या को दूर करबा पाई आपण केमिति एही घरेलू उपचार को बनाइबे एवं आपण एहार सेवन केमिति करिवे। सेथिपाई वीडियो को शेष पर्यंत निश्चय देखंतु। ताहा पूर्व ए वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। बंधुगण एथिपाई आपणकु प्रथम सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे पानपत्र। थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई पानपत्र बहुत अधिक चमत्कारी होइथाए। आयुर्वेद रे वर्णित अछि पानपत्र आपणकर शरीररु अनेक प्रकार रोग को दूर करिथाए। थंडा काश एवं कफ भली समस्या पाई आपण पानपत्रर प्रयोग करिपारिबे। एथिरु एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी बैक्टेरियल एवं एंटी फंगाल गुण मिलिथाए, जहाँ आपणकर काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। प्रथमे मु एठारे दुईटी पानपत्र नहीं अछि एवं एहाको भल भाबरे धोई देइछि। तापरे आपणको आवश्यक गोलमरीच। बंधुगण गोलमरीच रे मध्य एंटी बैक्टेरियल, एंटी फंगाल प्रॉपर्टीज मिलिथाए, जहाँ आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। आपण एथिपाई 3 ରୁ 4ଟି गोलमरीचर प्रयोग करंतु। एबे आपनको आवश्यक तुलसी पत्र। तुलसी पत्र आपनको पाई केते लाभदायक होइथाए एहा तो आपण समस्त जानिथिबे। बंधुगण तुलसी पत्रर मध्य एमिति तत्व मिलिथाए जहाँ आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। बंधुगण आयुर्वेद रे एहाकु संजीवनी मध्य कुहा जाइथाए। तुलसी पत्रर प्रयोग आपण निहाती एथिपाई करंतु। तुलसी पत्रर प्रयोग आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। आपण 4 ରୁ 5ଟି तुलसी पत्र नियंतु। आपण चाहिए अधिक पत्र मध्य एथिरे मिसई पारिबे। देखंतु मु 5ଟି तुलसी पत्र को धोई एथिरे पकई देली। एबे बंधुगण एथिपाई शेष सामग्रीर आवश्यकता पड़िबा ताहा अटे पियाज। पियाज तो आपणकर रोसई घरु आपनको बहुत सहजरे मिल जाए, किंतु छोट साइजर पियाज आपण एथिरे प्रयोग करंतु। देखंतु मु गोटे छोट साइजर पियाज नहीं अछि एवं सेथिरु चोपा भल भाबरे काढी देइछि एवं एही पियाजर आमे एथिरे प्रयोग करिबा। पियाजर मध्य एमिति अनेक प्रकारर तत्व मिलिथाए जहाँ आम शरीर पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। एहा मध्य आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करबा पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। एही उपचारटी बहु पुरातन एवं प्राकृतिक घरेलू उपचार अटे। एथिरु आपणकर शरीर को कौनसी क्षति पहुँचे न थाए। जदि आपणको भीषण थंडा काश एवं कफ होइछि तेबे आपण एही उपचार प्रयोग करंतु। देखिबा आपणको निश्चित फायदा मिलिबो। एही 3ଟି सामग्री को आपण एका साथरे नियंतु एवं ताहाकु एमिति भाबे भांगी दियंतु। एबे आपण एहाकु चोबाई नियंतु। धीरे धीरे आपण पान चोबाइला भली एहाकु चोबाई दियंतु एवं एथिरु जे रस बाहरिबा ताहाकु आपण ढोकी दियंतु। बंधुगण एही उपचार को आपणकु दिन रे 3 ରୁ 4 थर प्रयोग करबाकु हेबो। जदि आपणको थंडा एवं आपणकर छाती रे बहुत अधिक कफ फसी जाइछि तेबे आपण एही परि भाबे एही उपचार प्रयोग करंतु। दिन को 3 ରୁ 4 थर आपण एहार सेवन करंतु। देखिबे आपणको निश्चित फायदा मिलिबो एवं आपणकर थंडा, कफ एवं काश भली समस्या तुरंत भल होई जिवो। एहार निश्चय थरे प्रयोग करि देखंतु। तेबे आपणको एही भिडियोटी किपर लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं वीडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।